हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम बात करेंगे सॉकर बूश के बारे में। जब देख रहे हैं आपको हम दिखा रहे हैं पहले पेचकस के माध्यम से हिला के। और ये बूश जब कट जाता है, सॉकर में जो ऊपर नीचे लगा हुआ रहता है, बूश कटने के बाद जर्किन में जाता है गाड़ी तो ठक ठक करके आवाज़ करते रहता है। तो आपको ऐसा महसूस होता है कि सॉकर हमारा ख़राब हो गया, परंतु आपका सॉकर ख़राब नहीं होता है। सॉकर ठीक रहता है, फिर भी आपका ये साउंड करता है। तो पहले हम खोल लेते हैं, खोल के दिखाते हैं कि बूश किस तरह से कटा हुआ है। चलिए फटाफट से खोल लेते हैं। और जब भी बूस्ट चेंज करें तो चारों बूस्ट चेंज करें, दोनों साइड का खोल के, ताकि एक में आप चेंज कर लेते हैं, एक में ख़राब होता है तो फिर ये मज़ा नहीं आता है। अब साउंड करेगा ही, साउंड प्रॉब्लम ठीक नहीं होता है। तो किस तरह से ठीक करना है आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। तो देखिए, ये जो बूस्ट है ये बिल्कुल कट चुका है, नीचे का है, ये ऊपर का है, देख रहे हैं। तो इस कंडीशन में जब भी जर्किन में पड़ेगा तो ये बॉडी में टच करेगा और साउंड करेगा। अब बारी है दूसरे साइड का खोलने का, तो उस साइड का भी हम खोल लेते हैं। ये नट वाशर रहता है इसमें, देख रहे हैं। दोनों को खोल लेते हैं। एक को तो आपको दिखा दिए किस तरह से बूश कटा हुआ था। अब दूसरे की बारी है। तो अब हमारा ये दोनों खुल चुका है नट। अब इसको इस तरह से निकाल लेंगे आराम से। और ये देखिए, इसका बूस्ट तो चलने लायक है, फिर भी कटा हुआ है। जब चेंज करेंगे इसको बीच में लाइए ना, काट उधर से। हाँ, यहाँ पर फोकस रखिएगा। टेम्परेचर खराब हो जाए, लीकेज भेल तो बंद हो जाता है। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा करके ऑल पर कर लेंगे, ताकि हम कोई भी इस तरह का वीडियो डालें तो आप तक पहुंच सके आसानी से। इसी तरह का टेक्निकल काम सीखने के लिए, जानकारी पाने के लिए।
तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।